भारत में कोरोना के रोजाना तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा मामले सामने आ रहे हैं। खांसी, बुखार, लॉस ऑफ टेस्ट, स्मेल इस जानलेवा वायरस के कॉमन लक्षण थे, लेकिन नए स्ट्रेन की तबाही के साथ अब नए लक्षण भी देखने को मिले हैं। आइए आपको बताते हैं कोरोना के नए स्ट्रेन के लक्षण पुराने वेरिएंट से कितने अलग हैं और इनकी कैसे पहचान की जा सकती है। 1. हल्की लाल आंखें। चीन में हुई एक हालिया स्टडी के मुताबिक नए स्ट्रेन पर गौर करने पर कुछ खास लक्षणों की पहचान की गई है। इन्फेक्शन के नए वेरिएंट में इंसान की आंखें हल्की लाल या गुलाबी हो सकती हैं। आंखों में लालपन के अलावा सूजन और आंख से पानी आने की भी शिकायत हो सकती है। 2. कानों से जुड़ी दिक्कत। इंटरनेशनल जर्नल ऑफ ऑडियोलॉजी में प्रकाशित एक रिपोर्ट के मुताबिक कोविड-19 का नया स्ट्रेन कानों से जुड़ी दिक्कत को ट्रिगर कर सकता है। स्टडी में करीब 56% लोगों में ये परेशानी देखी गई है। अगर आप भी ऐसा कोई लक्षण महसूस कर रहे हैं तो ये कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन का संकेत हो सकता है। 3. पेट से जुड़ी समस्या। नए स्ट्रेन में शोधकर्ताओं ने गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल से जुड़ी शिकायत होने की बात भी कही है। पहले जहां मरीज को सिर्फ अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम में शिकायत होती थी, अब पेट से जुड़ी दिक्कतें भी सामने आ रही हैं। नए स्ट्रेन में लोगों ने डायरिया, उल्टी, पेट में ऐंठन और डाइजेस्टिव डिस्कम्फर्ट महसूस किया है। 4. ब्रेन फॉग। कोरोना की दूसरी लहर में संक्रमित होने वाले लोगों में न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर की समस्या भी देखने को मिल रही है। मेडरजिप की एक रिपोर्ट के मुताबिक लंबे समय तक कोरोना से बीमार रहने वाले लोगों में ब्रेन फॉग या मेंटल कन्फ्यूजन की समस्या देखने को मिली है। इस न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर का असर उनकी नींद और मेमोरी लॉस पर भी पड़ रहा है। 5. हार्ट बीट। अगर आप कुछ दिनों से दिल की असामान्य गति महसूस कर रहे हैं तो इसे बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें। मेयो क्लिनिक की एक रिपोर्ट के मुताबिक नए स्ट्रेन की चपेट में आने के बाद धड़कन की रफ्तार काफ़ी ज़्यादा तेज हो जाती है। जामा में प्रकाशित एक रिपोर्ट में रिकवर हो चुके 78% लोगों ने कार्डियक से जुड़ी समस्या होने की बात कही, जबकि 60% लोगों ने मायोकार्डियल इन्फ्लेमेशन की शिकायत बताई है। 6. सिर दर्द। हेल्थ एक्सपर्ट का कहना है कि कोरोना का नया वेरिएंट बॉडी पर अलग अलग तरीके से हमला कर रहा है। नया स्ट्रेन बहुत ज़्यादा संक्रामक है और फेफड़ों और श्वसन तंत्र में आसानी से फैल जा रहा है। इसकी वजह से निमोनिया हो रहा है, जो कोरोना को और घातक बना रहा है। 7. पहले वाले लक्षणों में कितना अंतर। कोरोना के पुराने वेरिएंट के लक्षण इससे थोड़े अलग थे। सूखी खांसी, बुखार, गले में दर्द और सांस में तकलीफ ज़्यादा देखने को मिल रही थी। हालांकि मौजूदा हालतों में भी इन लक्षणों को नज़रअंदाज करने की भूल नहीं करनी चाहिए। 8. लॉस ऑफ टेस्ट, स्मेल। कोरोना के पहले स्ट्रेन की चपेट में आने के बाद काफ़ी ज़्यादा तादाद में मरीजों को लॉस ऑफ टेस्ट और स्मेल की शिकायत हो रही थी। हालांकि उस वक्त भी कुछ एक्सपर्ट ने ऐसा कहा था कि किसी भी प्रकार के रेस्पिरेटरी डिजीज में इंसान के सूंघने और स्वाद लेने की क्षमता खत्म हो जाती है। 9. उंगलियों में सूजन। पिछले साल मार्च में इटली के कुछ डर्मेटोलॉजिस्ट ने कोविड-19 पॉजिटिव मरीजों के पैरों और उंगलियों में सूजन होने की बात कही थी। उन्होंने यह भी दावा किया था कि कोरोना पॉजिटिव होने के बाद उनकी स्किन का कलर असामान्य ढंग से बदल रहा था। कुछ लोगों की स्किन पर नीले या बैंगनी कलर के धब्बे भी देखे गए थे। 10. बेचैनी महसूस होना। अमेरिका के वॉशिंगटन नर्सिंग होम की एक रिपोर्ट के मुताबिक लगभग 1/3 लोग कोरोना वायरस पॉजिटिव पाए गए, लेकिन आधे लोगों में इनके कोई लक्षण नहीं थे। कुछ मरीजों में सिर्फ बेचैनी और मांसपेशियों में दर्द जैसे असामान्य लक्षण देखने को मिले थे। 11. बहती नाक। कोविड-19 के कुछ मरीजों में बंद नाक या बहती नाक के लक्षण भी देखे गए थे। हालांकि जरूरी नहीं है कि नाक बहने की समस्या कोरोना वायरस का ही संकेत हो। आमतौर पर एलर्जी या ठंड लगने की वजह से भी नाक बहने लगती है। WHO की रिपोर्ट के अनुसार कोविड-19 के 5% से भी कम मरीज इन लक्षणों का अनुभव करते हैं। 12. छींक आना और गले में खराश। कोरोना वायरस के कुछ मरीजों में छींक आना और गले में खराश होने जैसी समस्या देखी गई है। हालांकि छींक आने का मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप कोरोना वायरस से ही पीड़ित हों। एलर्जी या सर्दी लगने पर भी छींक आने और गले में खराश होने जैसी समस्या हो जाती है। कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।